नमस्कार दोस्तों, मैं विवेक अपने YouTube चैनल इंडिया हेल्थ में आपका स्वागत करता हूं। अगर आपने अभी तक इंडिया हेल्थ चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो प्लीज इसे सब्सक्राइब जरूर करें और आगे आने वाले हेल्थ टिप्स के बारे में जानकारी के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक करना ना भूलें। दोस्तों, मैं आज आपको इस वीडियो द्वारा खांसी कफ के बारे में जानकारी दूंगा और इससे बचने का आसान सा उपाय भी बताऊंगा। मौसम में बदलाव के साथ ही कई प्रकार की बीमारियां व्यक्ति को अपना शिकार बनाती है। इसमें खांसी और जुकाम सबसे सामान्य है। खांसी यूं तो एक सामान्य बीमारी है, परंतु व्यक्ति को बहुत परेशान करती है। खांसी होने पर व्यक्ति का गला पूरी तरह से सूख जाता है और दुखने लगता है। आइए अब मैं आपको इससे बचने के आसान से उपाय बताता हूँ। मैं जो उपाय आपको बताने जा रहा हूँ, उनको इस्तेमाल करने से किसी भी प्रकार के साइड इफेक्ट नहीं होगा। सबसे पहला आसान उपाय है तुलसी। यह एक आम पौधा है जो आसानी से मिल जाता है। तुलसी में बहुत सारे उपचारी गुण समाये हैं। सामान्य खांसी और जुकाम के लिए तुलसी के पत्ते कारगर उपाय है। खांसी होने पर आप तुलसी के 4-5 पत्तियां दिन में 2 बार चबाएं। इससे आपको बहुत आराम मिलेगा। इसके अलावा आप तुलसी की 5-6 पत्तियों को पीसकर पानी में मिलाकर पिए तो आपको खांसी में बहुत आराम मिलेगा। दोस्तों, आप तुलसी के पत्तियों का रस भी निकाल कर पी सकते हैं, जिससे खांसी भी नियंत्रित हो जाती है। दूसरा सबसे आसान उपाय है हल्दी। हल्दी हर घर में आसानी से उपलब्ध होती है। खांसी और जुकाम से बचाव के लिए हल्दी बहुत ही अच्छा उपाय है। यह बंद नाक और गले की खराश की समस्या को भी दूर करता है। खांसी होने पर 1 चम्मच हल्दी पाउडर की 1 गिलास दूध में मिलाकर सेवन करने से बहुत आराम मिलता है। दूध में हल्दी मिलाने से पहले दूध को गर्म अवश्य कर ले। हल्दी वाला गर्म दूध पीने से खांसी के कारण जो सीने में जलन होती है, उससे भी राहत मिलती है। इसके अलावा आप पूरे दिन गर्म गुनगुने पानी का सेवन करें। इससे आपको काफी राहत मिलती है। इससे आपका कफ भी जल्दी छट जाएगा। दोस्तों, फिर भी आपकी खांसी 15 दिनों से अधिक है तो डॉक्टर से संपर्क करें। दोस्तों, अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें और आने वाले वीडियो के बारे में जानने के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक करें। कमेंट में आप अपने सुझाव जरूर दीजिए। धन्यवाद।